दोस्तों इस वीडियो में जानेंगे एचबीएससी का फुल फॉर्म क्या होता है। जैसे आप इंजीनियर स्टूडेंट हैं तो ये आपको कोर्स कर लेना चाहिए क्योंकि इसमें बहुत स्कोप है। ठीक है दोस्तों, एचबीएससी का फुल फॉर्म होता है हीटिंग वेंटिलेशन एंड एयर कंडीशनिंग। मेरे द्वारा दी गई जानकारी हेल्पफुल लगती है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और कंप्यूटर से रिलेटेड कोर्स कराया जा रहा है, आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। प्लेलिस्ट भी बना हुआ है, एक्सेल ऑटोकैड से रिलेटेड आपको और भी सारे कोर्स प्रोवाइड कराई जाएगी समय समय पे। धन्यवाद।